देखिए बजट में मैं इसलिए नहीं बोलूंगा ये जगन जी का मुद्दा है इसको आपको दिखाना चाहिए बताना चाहिए वर्कर के साथ अन्याय नहीं होना चाहिए जान ले रहे हैं किसी की प्रॉपर्टी का नुकसान कर दे रहे हैं बुलडोजर चला रहे हैं ये तो यूपी में भी हमने देखा है और मैं उस तकलीफ उस परेशानी को महसूस कर सकता हूँ कि यूपी में भी जब बुलडोजर चलता और न्याय के लिए जब लोग जाते थे एक कदम आगे देखा है हम लोगों ने एक कदम इससे आगे देखा जो फेक इनकाउंटर देखा और शायद दुनिया में देश में कहीं किसी ने ऐसा नहीं देखा होगा कि लाइव किसी को मार दिया गया हो देश के बड़े चैनल उस समय लाइव थे उस समय किसी की जान ले ली गई अब तक जब वो पुलिस कस्टडी में रहा हो पुल, पुलिस कस्टडी में ये है, मानते हैं कि सबसे सुरक्षित जगह होती है तो मैं महसूस कर सकता हूं कि जिस तरीके से इनके वर्कर के साथ अन्याय हो रहा है हमने अपने बहुत गरीब वर्कर्स को देखा है उत्तर प्रदेश में ये बात मैं इसलिए कह रहा हूं कि कभी हम तीन लोकसभा के सांसद थे हम लोग लड़े सरकार से नहीं चुके न केवल हम 37 सेवन एम पी जीते हैं बल्कि कांग्रेस पार्टी को भी छह एम समाजवादी पार्टी के लोगों ने उत्तर प्रदेश में जिताने का काम किया तो जनता ये देखती है और जनता अपना मन बदलती है हो सकता है जनता ने वो बात न समझी हो लेकिन आज इस तरह का सरकार का व्यवहार है कल जगन की पुरानी बातों को वो महसूस करेंगे पुरानी पॉलिसीज को वो याद करेंगे पुराने कार्यक्रमों को याद करेंगे फिर एक बार उनके साथ खड़े दिखेंगे बीजेपी बीजेपी को अगर स्वस्थ राजनीति करनी है और देश में स्वस्थ माहौल बनाना है उनको जनादेश समझ लेना चाहिए जनादेश यही है कि यहाँ पर भाईचारा हो स्वस्थ राजनीति हो आप देखिए अभी कावड़ को लेकर के क्या किया था सरकार ने लेकिन सरकार को पीछे हटना पड़ा जनता स्वीकार नहीं कर रही है जनता वायलेंस को पसंद नहीं कर सकती जनता कभी भी नहीं चाहेगी एक दूसरे की जान जानने को के आप देखे और बहुत सारी पार्टियां ऐसी हैं जो तो आपके साथ में साथ हुई क्योंकि ये देखना जरूरी है कि अगर सत्ता परिवर्तन होता है तो क्या अन्याय कितना किस सीमा तक चला जाता है हमारा इस एग्जीबिशन में आने का मकसद यही है कि कल मुख्यमंत्री जयंत थे आज दूसरे हैं कल कोई और भी होगा तो ये वर्कर के साथ अन्याय नहीं करना चाहिए सर सामने సో ఇది ప్రస్తుతం గల్లీ రాజకీయం ఢిల్లీ చేరింది ఏపీలో శాంతి భద్రతలు లేవంటూ ఢిల్లీలో వైసీపీ ధర్నా చేపడితే దానికి టీడీపీ నేతలు తీవ్రంగా మండిపడుతున్నారు కానీ ప్రస్తుతం జగన్ అఖిలేష్ యాదవ్ మాట్లాడడం అఖిలేష్ యాదవ్ హిందీ కూటమిలో ఒక కీలక నేతగా ఉండడం అఖిలేష్ ఇప్పుడు చాలా స్పష్టంగా మీడియాకు చెప్తున్నారు భయపెట్టి రాజకీయాలు ఎవరూ చేయలేరని భయపెట్టే ప్రభుత్వం ఎక్కువ రోజులు మనుగడ సాధించలేదని ఆయన చాలా క్లియర్గా చెప్తున్నారు అంటే జగన్కి ఆయన మద్దతు ఇస్తున్నట్టుగా చూడాలి ఇప్పుడు ఈక్వేషన్స్ ఎలా మారిపోతున్నాయి బికాస్ వీరిద్దరూ కి మాట్లాడుకోవడం అనేది ఇప్పుడు ఒక హాట్ టాపిక్గా మారింది సో జగన్ ఏపీ రాజకీయాలకు సంబంధించి ఆయన వివరించిన తర్వాత అఖిలేష్ రెస్పాండ్ ఇప్పటివరకు మనం చూసాం